एक ठंडी सुनसान जगह पर एक छोटा सा तोता अकेला रहता था। चारों तरफ बस बर्फ ही बर्फ थी, लेकिन उसके दिल में एक बड़ा सपना था। वो अपना एक सुंदर सा बर्फ का घर बनाना चाहता था। हर दिन वो छोटे छोटे बर्फ के टुकड़े जोड़ता, ठंडी हवाओं से लड़ता, गिरता, फिर उठता। कई दिनों की मेहनत के बाद आखिरकार उसका सपना सच हो गया। उसका बर्फ का घर बहुत ही खूबसूरत बन गया। खुशी खुशी उसने एक वीडियो बनाया, सोचा सब उसकी तारीफ करेंगे। लेकिन दिन बीत गया, फिर दूसरा दिन भी। ना कोई आया, ना किसी ने कुछ कहा। धीरे धीरे उसकी खुशी उदासी में बदल गई। मैंने इतनी मेहनत से ये घर बनाया, इतनी ठंड में, इतने दिनों तक, लेकिन फिर भी किसी ने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया।